क्या आपने कभी सोचा है कि हमें हिचकियाँ क्यों आती है? असल में हमारे लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर डायाफ्राम नाम की एक मसल होता है और जब भी हम सांस लेते हैं तो हवा लंग्स के अंदर जाता है और ये डायाफ्राम नीचे होके लंग्स को फूलने के लिए जगह दे देता है। लेकिन जब हम खाना ज्यादा खा लेते हैं तो पेट फूलने के कारण डायाफ्राम ऊपर नीचे नहीं हो पाता, जिससे कि हमारा लंग्स ठीक से काम नहीं कर पाता और इसीलिए गले के अंदर जो वोकल कॉर्ड है वो भी ठीक से काम नहीं कर पाता और इसी वजह से हमें हिचकियाँ आने लगती है।